हेलो गाइस, वेलकम टू सर्किट इफेक्ट। तो चलिए आज का जो हमारा वीडियो एक छोटा सा टीजी ब्लूटूथ पोर्टेबल स्पीकर के बारे में। तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा पोर्टेबल स्पीकर में डबल स्पीकर लगी रहती है, पहले के मुकाबले में अभी साउंड बहुत ही घटिया आ रही है। रीज़न क्या है? तो रीज़न यहाँ पे है दो स्पीकर वन आईसी लोड नहीं ले पा रही हैं, और यहाँ पे मैंने सिंगल स्पीकर यूज करके देखा तो साउंड बहुत ही क्लियर और अच्छा है। यहाँ पे पैकिंग दे के एक कागज़ चिपका दिया था। तो ऐसा कुछ प्रॉब्लम आपके साथ भी आ रहा होगा। तो ये पहले प्रॉब्लम ऐसा नहीं था, पहले का जो भी टीजी और जो भी ब्लूटूथ स्पीकर था उसमें साउंड बहुत ही अच्छा था। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको साउंड चेक करके दिखाते हैं किस तरह से यहाँ पे प्रॉब्लम कर रही है। फिलहाल तो दोनों ठीक बज रही है। मैं आपको सॉन्ग नहीं सुना सकता, कॉपीराइट क्लेम की वजह से मैं कुछ म्यूजिक आपको आगे सुना के दिखाऊंगा। फिलहाल दोनों स्पीकर सही तरीके से वर्क कर रही है, बट यहाँ पे जो प्रॉब्लम है आवाज़ जो है बेस और कुछ क्लियर आवाज़ नहीं मिल पा रही फ्रेंड। तो यहाँ पे जो है लोड नहीं ले पा रही है आईसी। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, एक स्पीकर को खोल देंगे जल्दी और बजा के देखेंगे फिर से, और उससे भी अच्छा क्लियर साउंड आपको देखने को मिलेगा सिंगल स्पीकर में। तो यही आज के वीडियो में मैं बताना चाह रहा हूँ कि एक आईसी एक ही लोड लेगा। चाइना ने इसे मतलब कॉस्टली प्राइस कम करने के लिए ऐसा मतलब किया है, जिससे कि प्राइस कम हो जाए और मार्केट में और भी ज़्यादा तरक्की कर ले। तो प्राइस जितना कम है उतना ज़्यादा तो कम मिलेगा ही। फ्रेंड, यहाँ तक वीडियो आप देख लिए हैं तो इस सब्सक्राइब को बटन को क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और यहाँ पे बेल आइकन जो दिख रहा है इस आइकन में ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक कर दें, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप देख पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पे ज्वाइन का बटन आ रहा है, यहाँ से ज्वाइन का बटन क्लिक करके आप हमारे चैनल में मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं 29 रुपया पर मंथली, और आप हमसे डायरेक्टली चैट कर पाएंगे। तो इस हमसे आप बात करना चाहते हैं तो इस ज्वाइन बटन को क्लिक करके 29 रुपये ऑन मंथ का आप पे करना पड़ेगा। तो चलिए आगे वीडियो को देखते हैं। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पे देखते हैं इस ब्लूटूथ स्पीकर को और आपको ट्राई करके दिखाते हैं म्यूजिक। फिलहाल हमारे पास यहाँ म्यूजिक बज रही है। चलिए फ्रेंड, यहाँ पे एक ही आईसी है जिसके कारण से ऐसा प्रॉब्लम कर रहा होगा आपका भी। तो अगर ऐसा प्रॉब्लम कर रहा है तो यहाँ पे एक स्पीकर को आपको हटा देनी है और एक ही स्पीकर इसमें लगानी है, ताकि आपको जो साउंड क्वालिटी बेटर मिलेगी। तो यहाँ पे मैं एक ही स्पीकर का यहाँ पे उपयोग करूँगा। और चलिए फ्रेंड, इसको लगा लेते हैं। एक ही स्पीकर, एक स्पीकर को खोल देते हैं, या एक स्पीकर का तार कट भी कर सकते हैं। तो मैं स्पीकर ही खोल के हटा दिया और यहाँ पे आगे में पर्दा लगा दिया, जिससे कि हवा लीकेज ना हो। तो एयर लीकेज नहीं होगा तो साउंड भी आपको अच्छा मिलेगी। तो फ्रेंड चलिए मैं आपको इसको पैक कर लेते हैं। और ये वीडियो कैसा लगा लाइक एंड कमेंट, और जो इस चैनल पे न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप देख पाएंगे। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो हमारे चैनल पे मिलते रहती है। तो चलिए फ्रेंड, तब तक के लिए बाय। फिर से ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो और एक नया वीडियो के साथ में फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए बाय।